दोस्तों आज की रेसिपी में है हमारे पास 15 मटर पनीर। पनीर को निकाला मैंने, ऐसे बनाए इसके पीसेस, बाद में इसको किया मैंने ट्रायंगल और क्वार्ट्स में क्यूब्स। सारे काट के एकदम साथ में थोड़े से मसाले, सीक्रेट है मसाले थोड़े से, उनको किया मिक्स। फिर मैंने लिया एक एंटीस्टिक पैन यानी कि तवा और गरम तेल कर दिया उसमें, और इस पे लगा लिए मैंने सारे पनीर के पीसेस वन बाय वन टू रोस्टेड। उसके बाद ये धीरे धीरे रोस्ट हो रहे हैं। अब इनको वक्त है पलटाने का, दूसरी तरफ भी हम इसको रोस्ट कर लेते हैं। एंड दिस लुक्स सो गुड और बहुत ही अच्छा लग रहा है। यू कैन मेक इट एट होम, आप घर में ट्राई कर सकते हैं। और ये बनाई थी ग्रेवी हमने, इसमें डाल दिया इसको, और इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए ग्रीन कोरिएंडर लीफ। अब इसको किया मैंने मिक्स वापस। दिस